क्या आपकी खांसी रुकने का नाम नहीं ले रही? चाहे सूखी खांसी हो या बलगम वाली, यह एक सिरप आपकी दोनों खांसी को आराम दे सकती है। चलिए जानते हैं टोरेक्स कफ सिरप के बारे में। इसमें डाइफेनड्राहाइड्रामाइन, टेरफिन हाइड्राइड, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम सिट्रेट का एक पावरफुल कॉम्बिनेशन है जो खांसी पर सीधा वार करता है। के फायदे हैं जैसे सूखी खांसी, काली खांसी, पुरानी या जिद्दी खांसी, सर्जरी के बाद होने वाली खांसी, गले की खराश में दिया जाता है। बेहतर रिजल्ट के लिए इसे गुनगुने पानी के साथ ले, लेकिन इसकी सही मात्रा हमेशा डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही तय करें। इसे लेने के बाद नींद या सुस्ती आ सकती है, इसलिए दवा के बाद ड्राइविंग या भारी मशीन चलाने से बचे। खांसी को कहे अलविदा और राहत पाए। ऐसी ही मेडिकल जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।